नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। मैं हूं लीला सिंह, आपकी कार का व्हील अलाइनमेंट एक्सपर्ट, और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अलाइनमेंट गुरु। तो दोस्तों, कभी-कभी हमारी गाड़ी की एक छोटी सी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढने के लिए हमें काफ़ी मोटा खर्च करना पड़ता है। यानी जो मैकेनिक हैं, उस छोटी सी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए पता नहीं गाड़ी में क्या-क्या चेंज कर देते हैं, क्या-क्या पार्ट्स बदल देते हैं, और फिर भी उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं मिल पाता है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कार में आने वाली हमिंग साउंड के बारे में। जब भी हमिंग साउंड हमारी गाड़ी में आती है, तो हमें थोड़ी-सी इरिटेशन होती है गाड़ी चलाने में। पता नहीं गाड़ी में क्या चीज़ खराब है, क्या प्रॉब्लम है, जिससे ये इस तरह की आवाज़ आ रही है। एक गाड़ी में हमिंग साउंड है, पहले चलाकर देखते हैं कि हमिंग साउंड कैसी है, फिर उसको कैसे सॉल्व करें, यानी उसका कारण कैसे जानें कि ये किस वजह से आ रही है। तो पहले गाड़ी को चलाकर देखते हैं। ये आवाज़ जो है जैसे जैसे आप स्पीड बढ़ाते हो वैसे वैसे बढ़ती होगी। कानों में गुजरे, देखो स्पीड बढ़ाए और ज़्यादा। शीशा खोलते हैं तो और ज़्यादा आती होगी। ढलान पे हमेशा कम होती है। हैं? जब हाँ, ढलान आता तो कम हो जाती है। इसके दो रीज़न होते हैं सर। हाँ जी। पहला तो क्या हमारा टायर जो होता है ना, ख़राब हो जाता है, अनइवन घिस जाता है, अच्छा, तो वो साउंड बना देता है। ठीक है। लेकिन टायर मैंने आपके चेक कर लिए, टायर तो नए हैं टायर तो अभी और पीछे उसमें डलवाए। कोई ऐसा अनइवन वियर नहीं है, मतलब टियर एंड वियर नहीं है, ठीक है। अभी सही है। तो जहाँ तक है, फिर ये उसके बाद बेरिंग की आवाज़ होती है। तो ये जैसे बेरिंग आपका ख़राब हो जाता है ना, टूट जाता है, या उसमें साउंड बन जाती है एक तरह से हमिंग साउंड। वो जैक पे लगा के चेक करेंगे अभी। ठीक, तो ठीक तो हो हो जाएगा ना? वो वर्कशॉप पे होगा ठीक, अच्छा, यहाँ पे ही हमारे यहाँ नहीं होगा, हम चेक करके बता देंगे आपको। तो क्या पहले वर्कशॉप पे ही ले जाऊँ क्या? हाँ, ये एक बार चेक करके बता देते हैं। तो दोस्तों, अगर ऐसी प्रॉब्लम आपकी गाड़ी में है हमिंग साउंड की, तो आप सबसे पहले क्या-क्या चेक करें, वो आज हम बताते हैं। ऐसी हमिंग साउंड के लिए सबसे पहले आप गाड़ी को जैक पर लिफ्ट करें, जैक पर गाड़ी को उठाएँ और गाड़ी के चारों व्हील्स घुमाकर देखें। यानी जैक लगाकर व्हील को घुमाकर देखें, और एक हाथ से जो हमारा शॉकर का स्प्रिंग है या कोई सस्पेंशन का पार्ट है, उसको टच करके देखें। अगर टच करने से हाथ पर हमिंग साउंड आती है, यानी झंझनाहट आती है, तो आपकी गाड़ी का उस व्हील का बेरिंग खराब हो सकता है। यानी बेरिंग खराब है, बेरिंग में साउंड है, इसीलिए हमारी गाड़ी में हमिंग साउंड आ रही है। इस तरह से हम चारों व्हील्स को पहले चेक कर लेते हैं। इसके बाद अगर हमारे चारों व्हील्स के बेरिंग ठीक हैं, कोई साउंड नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसके बाद हम चेक करते हैं गाड़ी के चारों टायर। यानी जो हमारे गाड़ी में चारों टायर लगे हुए हैं, वो किस तरह से घिस रहे हैं। अगर आपकी गाड़ी के टायर अनइवन घिस रहे हैं, यानी ऊंचा-नीचा घिस रहे हैं, कहीं घिसा, कहीं नहीं घिसा, सीढ़ी सी बन रही है, एक लेयर सी बन रही है, तो इस तरह के अनइवन वियर आने से टायर में एक साउंड बन जाती है, और वो कहलाती है हमिंग साउंड। वो साउंड बिल्कुल बेरिंग जैसी होती है, जैसी आपकी व्हील बेरिंग की होती है। तो अगर किसी एक आध टायर में ये प्रॉब्लम है, तो वो आप टायर बदल कर देख सकते हैं, साउंड आपकी खत्म हो जाएगी। अगर चारों व्हील्स में अगर ऐसी ही प्रॉब्लम है टायर में, तो फिर आपको टायर बदलने पड़ेंगे या टायर चेंज करवाने पड़ेंगे। तो ये 2 तरह से इस तरह की जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन मिलता है, व्हील बेरिंग या टायर में अनइवन वियर घिसना। और जो मैकेनिक भाई हैं हमारे, वो इसको ढूँढने में, इसको सॉल्व करने में एक्सेल तक बदल देते हैं, गियर बक्से का कोई पार्ट्स बदल देते हैं, पता नहीं न जाने क्या-क्या चीज़, सस्पेंशन का पार्ट चेंज कर देते हैं। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगी है, तो लाइक करें, शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस तरह के कंटेंट मैं बनाता रहता हूँ। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।